हेलो एवरीवन, वेलकम टू हेयर अनबॉक्सिंग हब। मैं अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ मेहंदी स्टेंसिल जो मैंने मीशो से परचेस करा था। हम जा रहे थे असम से कोटक शादी पे और हमारे पास लिटरली टाइम बहुत ही ज़्यादा कम था, तो हमने ट्रेन पे बैठ के ही इसको अप्लाई करा है। प्राइस इसकी बहुत ही अफोर्डेबल है, 112 रुपीज़ का, एंड इसको आप रीयूज़ कर सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे नेल्स भी ख़रीदा है मीशो से, वो भी मैंने ट्रेन पे बैठ के ही अप्लाई किया है। मेहंदी लगाने के 15 मिनट बाद मैंने इसको वॉश ऑफ कर दिया था और आफ्टर रिज़ल्ट बहुत ही खूबसूरत आया है। वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।